दोस्तों, अपने खतरनाक छक्के से ऋतुराज ने तोड़ दिया अवार्ड में मिलने वाली कार का दरवाज़ा। देखकर पूरा स्टेडियम के साथ MS धोनी के भी होश उड़ गए। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि चेन्नई की तरफ से बल्लेबाजी करने उतरे ऋतुराज गायकवाड़ ने मैदान में उतरते ही सीधे छक्के पे छक्के लगाना शुरू कर दिया। इसी दौरान ऋतुराज ने एक गेंद इतनी तेज मारी कि वो जाकर सीधे अवार्ड में मिलने वाली कार के पर लग जाती है, जिससे उसके दरवाजे को भारी नुकसान होता है, जिसे देखकर पूरा स्टेडियम दंग रह जाता है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है ऋतुराज गायकवाड़ आज चेन्नई को जीत दिला पाएंगे या नहीं? हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।